बेस्ट रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर। 15 से ज्यादा डिफरेंट मॉडल्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद मैं आपको 4 बेस्ट रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर बताऊंगा 17,000 रुपए से लेके 30,000 के बजट में, जिनको आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हो बेस्ड ऑन योर बजट। 17,000 आपका बजट है ना, तो आई लाइफ B3S मैक्स को ही कंसीडर करना। 2300 PA का मैक्सिमम सक्शन आपको देखने को मिल जाता है। स्मार्ट गायरो पाथ नेविगेटर है इसमें शेड्यूल को बहुत ज्यादा कस्टमाइज कर सकते हो, किस टाइम चलाना है। 3 डिफरेंट स्टेज फिल्ट्रेशन आपको देखने को मिल जाता है फिल्टर्स में। एंटी टेंगल सक्शन नोजल है। डस्टबिन कैपेसिटी इसमें 600 ml की है। वाटर टैंक कैपेसिटी 200 ml की है। ऐप के थ्रू आराम से नेविगेट कर पाओगे, आराम से कंट्रोल कर पाओगे और एलेक्सा में भी इसको इंटीग्रेट कर पाओगे। 1 साल की वारंटी है। 4.3 स्टार रेटेड है। 22,000 से ज्यादा रेटिंग्स है। 17,388 के बजट में बेस्ट रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है, जिसको आपने कंसीडर जरूर करना चाहिए। इसी रेंज में आई लाइफ A80 Pro भी देखने को मिल जाता है, उसको भी कंसीडर कर सकते हो, बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है। 18,000 के बजट में अगर आपको Xiaomi जैसे ब्रांड की तरफ से चाहिए था, तो Xiaomi का रोबोट वैक्यूम मॉप 2i देखने को मिल जाता है, जिसमें 2200 PA का सक्शन मिलता है। गायरोस्कोप एंड ऑप्टिकल नेविगेटर है। 25 हाई प्रिसीजन सेंसर आपको मिल जाता है, इंक्लूडिंग इसमें भी जिगजैग और बाकी टाइप के जो मोशंस होते हैं ना, उनको आप आराम से शेड्यूल कर पाओगे पहले से। 3 वाटर लेवल्स है इसमें। वॉशेबल फिल्टर देखने को मिल जाते हैं, ये बहुत अच्छी चीज है। डस्टबिन कैपेसिटी 450 ml की है, जो कि कम है। वाटर टैंक कैपेसिटी 270 ml की है और Xiaomi ऐप के थ्रू इसको भी कंट्रोल कर पाओगे, बट किसी भी एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट पे इंटीग्रेट नहीं कर पाओगे, ये चीज ध्यान रखना। 1 साल की वारंटी है। 4 स्टार रेटेड है। 3300 से ज्यादा रेटिंग्स है। 19,000 के बजट में डेफिनेटली बेस्ट चॉइस है Xiaomi जैसे ब्रांड की तरफ से। 21,000 के बजट में इकोबैक डीबोट UT Pro 2 बेस्ट चॉइस है, क्योंकि ये 2-in-1 रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है, जो कि स्ट्रॉन्ग सक्शन पावर के साथ आता है। ऑस्मो मोपिंग टेक्नोलॉजी इसमें मिल जाती है। सिस्टमैटिक क्लीनिंग पैटर्न है इसमें। 3 लेयर डस्ट फिल्ट्रेशन मिल जाता है। 2.5 आवर रन टाइम है एक बार चार्ज करने पे। ऑटो चार्जिंग जैसे फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं, इंक्लूडिंग वॉइस रिपोर्टिंग एंड बाउंड्री स्ट्रिप। वाटर टैंक कैपेसिटी इसमें 300 ml की है। रिमोटली आराम से ऐप के थ्रू कंट्रोल कर पाओगे और गूगल एंड एलेक्सा दोनों वॉइस असिस्टेंट टेक्नोलॉजी के साथ सीमलेसली ये काम करता है। 4 स्टार रेटेड है। 17,000 से ज्यादा रेटिंग्स है। 21,000 के बजट में डेफिनेटली कंसीडर करो, बेस्ट चॉइस है। सारे फीचर्स इसमें देखने को आपको मिल जाते हैं। बजट अगर ज्यादा है आपका 30,000 रुपए है और आपको Xiaomi की तरफ से ही चाहिए, तो Xiaomi रोबोटिक वैक्यूम मॉप 2 Pro को कंसीडर कर सकते हो। इसमें 3000 PA का स्ट्रॉन्ग सक्शन मिलता है। ये प्रोफेशनल मॉपिंग मोड 2.0 के साथ आता है। प्रोफेशनली आप इसको बोल सकते हो। नेक्स्ट जनरेशन LDS लेजर नेविगेटर है इसमें। 4 सक्शन पावर सेटिंग्स हैं। हाईली कस्टमाइज है। शेड्यूल से लेके जोन तक बहुत सारी चीजें आराम से कस्टमाइज कर सकते हो। इसमें 19 सेंसर मिल जाते हैं, साथ ही साथ 6 क्लिप सेंसर दिए गए हैं। बहुत ज्यादा प्रिसाइज ट्रैकिंग इससे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एंटी कोलिजन 4.5 आवर का रन टाइम इसमें देखने को मिल जाता है। वाटर टैंक कैपेसिटी 250 ml की है। Xiaomi की ऐप से आराम से नेविगेट कर सकते हो, साथ ही साथ गूगल एलेक्सा वॉइस असिस्टेंट के थ्रू भी इंटीग्रेट करा के चला पाओगे। 1 साल की वारंटी है। 4 स्टार रेटेड है। 3300 से ज्यादा रेटिंग्स है। 29,999 के बजट में डेफिनेटली कंसीडर करो, वन ऑफ द बेस्ट रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है हाई फंक्शनैलिटी के साथ। अभी भी अगर आप कंफ्यूज हो, ओवरऑल बहुत ज्यादा आपको फीचर चाहिए, 30,000 बजट अफोर्ड कर सकते हो, तो Xiaomi रोबोटिक वैक्यूम मॉप 2 Pro को कंसीडर कर लो। 20,000 के बजट में वैल्यू फॉर मनी में इकोबैक डीबोट U2 Pro बेस्ट चॉइस है। 18,000 के बजट में Xiaomi की तरफ से Xiaomi Move 2i को कंसीडर कर सकते हो और 17,000 के बजट में iLife B3S Max, iLife A80 Pro वैल्यू फॉर मनी रोबोटिक वैक्यूम क्लीनर है, जिनको आपने जरूर कंसीडर करना चाहिए।